बसमिलकुम आज हमारे मशहूर रहनुमा सर सैद अहमद ख़ान का योम पैदाइश है वो सत्रह अक्टूबर 1817 सौ सत्रह को पैदा हुए उनकी योम पैदाइश की मुनासब से हम उर्दू के हवाले से उनके खिदम्त पर थोड़ी सी रोशनी डालते हैं सर सैद अहमद ख़ान की अदबी ज़िंदगी का जब आगाज़ हुआ तो उर्दू पर नहायत कसम कुर्सी का आलम था उस जमाने में उर्दू बोल चाल की ज़बान ज़रूर थी मगर उसमें काबिल कदर नसरी कारनामे मौजूद नहीं थे सर सैद अहमद ख़ान बिला शुबा उर्दू नसर और ख़ास तौर पर जदीद उर्दू नसर के मौरी से आला हैं सर सैद ने वो तमाम वसाइल इस्तेमाल किए जिससे उर्दू ज़बान को हर दिल अजीज़ बनाया जा सके रसाइल का इज़रा उनमें मुखलिफ़ मौजुआत पर मज़ामीन लिखना जो दूसरे मुसनफिन के लिए मशल रह बन सके वो इकदाम थे जिन्होंने उर्दू ज़ुबान का वक़ार बुलंद किया खुद सर सैद अहमद ख़ान ने इस हवाले से फरमाया कि जहाँ तक हमसे हो सका हमने उर्दू के इल्म की तरक्की में अपने नाचीज़ परचों के ज़रिए से कोशिश की मजमून की अदा का सीधा और साफ तरीका इख्तियार किया ताकि जो अपने दिल में हो वही दूसरों के दिल में पड़े सर सैद के तर्ज़ तहरीर में सादगी और शायस्तगी थी वो उर्दू ज़ुबान में बेदर अंग्रेज़ी अल्फाज का इस्तेमाल किया करते थे सर सैद अहमद ख़ान की कम करदा साइंटिफिक सोसाइटी ने अंग्रेज़ी से उर्दू में किताबों के तराजम भी किए जिससे उर्दू ज़बानो अदब का दामन वसी तर होता चला गया सर सैद की खिदमत में से एक अहम खिदमत उर्दू ज़ुबान की खिदमत है जिसके हवाले से बब उर्दू मौलवी हक का कहना था कि मिन जुमला बेशुमार एहसानात के जो सर सैद के हमारे कौम पर हैं उनका एक बहुत बड़ा एहसान उर्दू ज़ुबान पर है उन्होंने ज़ुबान को पस्ती से निकाला अंदाज़ बयान में सादगी के साथ क़वत पैदा की संजीदा मजामी में लिखने का डोल डाला जदीद ओलूम के तर्ज़ुमे करवाए सरसैद ने मुसलमानों की इसलाह के लिए सबसे पहले एक रसाला तहजीबलाख्लाक के नाम से चौबीस दिसंबर अठारह सौ सत्तर को जारी किया तहजीब अख्लाक की हैसियत मुसलमानों के लिए ऐसी ही थी जैसी अंग्रेज़ों के लिए उनके मशहूर रसाले इस्पेक्टेटर और ट्रेटलर की थी लेकिन अखलाक और इन रसालों में जो बुनियादी फर्क था वो ये था कि तहजीब अखलाक मुकम्मल तौर पर एक संजीदा पर्चा था जबकि अंग्रेज़ों के वो दोनों रसायल उनकी तफरी और शगुफ्तगी का सामान थे इस रिसाले का मकसद सर सैद की नज़र में यही था कि कौम को जदीद तलीम से रोशनास करवाया जा सके गोया मिलत इस्लामिया में एक ऐसी जहनी तब्दीली की जाए कि वो जदीद तालीम के लिए आमादा हो जाएँ सोसाइटी के अखबार की तरह तहजीब अख्लाक भी सर सैद के नज़रियात और ख़यालत का तर्जुमान रहा अगरचि उसमें अहल दानिश के मजामी भी शाया होते थे लेकिन सर सैद के मजामी की तादाद ज़्यादा होती थी इस पर्चे का बुनियादी मकसद कौमी भलाई और असलाह इस था इसलिए मुख्तलिफ़ मजामीन पर इसमें मजामीन शाया मुख्तलिफ मौजूद पर मजामीन शाया हुआ करते थे अखलाक में इलमी अदबी कौमी माशरती अखलाकी मजहबी और सियासी मजामी के साथ साथ तलीमी मजामी भी शाया हुआ करते थे अगर हम सर सद की तसानी का हवाला दें तो हम ये देखते हैं कि सरसद का तहजीब अखलाक हो या इंस्टीट्यूट का गज़ट हो या उनकी मशहूर किताब आसारनादीद हो तारीख़ सरकश बिजनौर हो या जबाब बगावत हिंद हो या उनकी दीगर सब की सब उर्दू ज़ुबान में तहरीर की गई हैं उनके सियासी उनकी सियासी और तलीमी खिदमां के साथ साथ उर्दू ज़बान की तरवीज अशात के हवाले से भी उनकी खिदमत को किसी तौर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता उर्दू ज़बान को आज भी ऐसे ही रहनुमा की ज़रूरत है जो उर्दू को उसका जायज़ मुकाम दिलवा सके उर्दू के उदबा मौक़िन को ज़बान की बदौलत उनका हक़ दिलवा सके आज उनकी जो पैदाइश के मौके पर हम उनको उर्दू ज़बान के मौरिस आला की हैसियत से खराज अक़ीदत पेश करते हैं शुक्रिया